ये देखो हाय मेरे पास गाइस, 2 नाव ऐसे ही है। और वीडियो देखने के लिए प्लीज आप लोग तेरे पास कागज के नाव है। तुमने मेरा बोट को क्यों तोड़ा? चल भाग बुढ़िया। दादी के तुम लिए रोना मत, तुम्हारे लिए मैं लकड़ी का एक जहाज बनाऊंगा। लकड़ी का दोस्तों, नाव दादाजी बनाया। गुजर जाने के बाद दादी पागल हो गए हैं। उसका दिमागी हालत प्लीज ठीक नहीं है। मेरा दादाजी इंडियन से नेवी में ज्यादा काम करता लोगों था। को भारत पाकिस्तान जंग में वो शहीद हो गया। तब से मेरा दादी पागल हो गया। से ज्यादा वो हर बार कागज की नाव लेकर वीडियो खेलता को है। दोस्तों, आप भी इंडियन नेवी से प्यार करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दो। ये लो दादी, तुम्हारे लिए लकड़ी का नाव बनाया है। वाह, ये नाव तो बहुत सुंदर है। इसके मदद से हम तेरे दादाजी का घर ले आएंगे। थैंक यू।